कि सुबह खांसी या गला खराब क्यों होता है। सुबह खांसी या गले में खराश ये ड्राइनेस का साफ संकेत है। रात को एसी, डस्ट, कम पानी और नेजल ड्रिप सुबह गला सूखा और भारी कर देते हैं। गुनगुना पानी, स्टीम इनहेलेशन और रात हल्की धूल से बचें। ये 3 चीजें गले को ठीक कर सकती हैं। सुबह की खांसी ये बॉडी की अलार्म है। ऐसी हेल्थ टिप्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और फॉलो जरूर करें।